अरे भैया खाली बैठे दिमाग में नहीं चलती। अरे चिंगम सर मुझे समोसा ला के दो। उरी बाबा मुतू पतलू बोल देता तो फिर सुसु मुतू हो जाता। आप बहुत ही अच्छे मोटू पतलू का आवाज निकाल लेते हैं। देखिए भाग्य बढ़िया है मेरा कि मोतू पतलू बोला, मुतू पतलू बोल देता तो फिर सुसु मुतू हो जाता। अजीबोगरीब बात हो जाता। अरे भैया खाली बैठे दिमाग में नहीं चलती। अरे चिंगम सर मुझे समोसा ला के दो। उरी बाबा हमको ही काम करने का 10 साल का तजुर्बा है। उरी बाबा आई एम चिंगम के चाहूँ तो फिर आई एम पॉसिबल बोले तो आई एम पॉसिबल मैं जा रहे ले क्योंकि वहां पर सब लोग इंतजार कर रहे ले। और मैं एक बात कहेगा कि तुम भी अपना ख्याल रखो और ऐसे घबराने का नहीं, काम करते रहने का, ऐसे करके पूछने का, क्या समझा। थैंक यू वेरी मच।